हो रहा है रेडी भाई। Oh my god. I got supplies. अरे वेयर हाउस क्लियर है, मैं ये पूछ रहा हूँ। मतलब बैक क्लियर है ना? ठीक है फिर। बंदा मैं क्लोज हूँ। आ गया सामने। यार लूट कम है यार इसमें। Watch out. पीछे बंदे हैं। गाड़ी से रखो बस काटे गाड़ी। मर गया। मार दिया, एक मार दिया। Watch out. मत करना, कुछ कर देंगे। अरे अपना बैग जोन में अपने सेफ हो जाएंगे क्या? अरे नॉक। Watch out. वहीं पे नॉक दिया ना वो स्मोक में छोड़ गए। Watch out. कोचिंग के वाले आएंगे मार अपने रहे हैं। पूरा कोचिंग के चर्च पे बंदे हैं। चर्च वाले आ सकते हैं। ये उनको Watch clear out. करो। गाड़ी है मेरी तरफ से। निकल गए ना? रुक गए रुक गए रुक गए रुक गया, रुक गया, रुक गया, रुक गया, रुक गए। हीट कर रहा। लेफ्ट आ रहा है थोड़ा एक बढ़िया। नॉक नॉक। ऑलरेडी दो है ना? पुश करो पुश करो पुश करो पुश करो पुश करो। एक फिनिश आ रहा। आ जाओ, आ जाओ। मारना पड़ेगा गाइस। एक लेफ्ट में आ गया गाड़ी के पीछे ऑलरेडी ऑलरेडी मर गए, मर गए, मर गए, मर गए, मर गए, मर गए। मार दिया मार दिया मार दिया मार दिया। पीछे से मार दिया पीछे से मार दिया पीछे से मार दिया। ये आएंगे। Enemies इनको मत ahead. आने देना, इनको मत आने Watch देना। out. पीछे लोग, पीछे लोग। हाँ तो दो उधर देखो, दो उधर देखते हैं। मेरे साथ कौन है? इधर आओ, मेरे पास एक कोई। हाँ, हाँ। आओ सीधा। मैं रेडी हूँ। Watch out. इनके से मारो, मैं देख रहा हूँ देख देख Watch out. Watch out. गाड़ी गाड़ी गाड़ी। मेरी आ गई। Watch out. कहाँ पे? मैं आता हूँ, मैं आता हूँ। से ज़ूम ही आएगा, आएगा। जा जा जा। Watch out. गाड़ी। हाँ रुक गए अपने रुक आगे गए रुक गए रुक गए रुक गए। मेरा आगे रुक गए। पीछे आ रहा हूँ थोड़ा सा। नेट आ रहा है। थोड़ा लग जाए। पीछे हो जाओ चाहे नीड। Watch out. पीछे वाला नॉक। Watch out. अरे ये आराम से Watch out. स्मोक कर दो, स्मोक कर दो। डाल रहा हूँ डाल रहा हूँ डाल रहा हूँ। उठा ले, उठा ले, उठा ले, उठा ले, उठा ले। उठा रहा हूँ उठा रहा हूँ। एक मिनट पड़ जाएगा। Marked a location. तेरा मार कर रहा हूँ। Watch out. तेरा यहाँ पर। राइट आ जाना, राइट आ जा, राइट में जोन है अपने पे। हट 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 हट। एक की तरफ वो बंदा पत्थर Watch बंदा out. पत्थर पे। इसमें नेट है तो नेट डाल। लेफ्ट वाला नॉक नीचे। हाँ डाला। बंदे। मैं थोड़ा सा आगे जा रहा हूँ पत्थर पे कवर देके। लेटे हुए यहीं पे। हाँ इसे बग्गी घुमाएगा क्या? एक बार ऐसे गोल बग्गी घुमा लो उस पत्थर पे। The girl them skill out chick. Thunderball, so me give it up, so me give it up, so me give it up to our girls. 5 billion and 40
naughty, naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Don't you pass it? Well, इसको लेफ्ट आगे से लेफ्ट Watch out! गाड़ी पे मेरा भी गाड़ी पड़ेगी मोटा Watch out! Watch out! डाउन 1 HP literally 1 HP Watch out! राइट आ गया देख सबर मेरा मैच स्टार्ट होने वाला है भाई। चले जाओ ना बाहर कोई दिक्कत नहीं है मैं को पुश कर देता हूं इस पे। कर दो Watch out! बस इसको उठा के इसको उठा के मेरी तरफ आ जाओ मेरी तरफ बंदा हां ठीक है लोग जाना पड़ेगा ले लोगे आप। 3v3 है 3v3 हां तुम समझ इसको जाओ। मेरी तरफ सामने बंदा सामने मैं लेफ्ट में गया Watch out! बिल्कुल इसको मार दिया मेरे सामने सामने मैं राइट नीड डाल यार राइट में इसको, मेरे पे एक लेफ्ट में मेरे स्मोक में Enemies ahead! और एक राइट में रवि थोड़ा हिल पे जाना। अरे तुम पे जोन है, चिकन है ये तुम्हारा। मार राइट वाला मार के लेफ्ट देख रहा हूं पुश आएगा इसका लेफ्ट से। हां इस पे नीचे से स्मोक हो रहा है देख। राइट में भी बंदा 2v2 राइट में भी और लेफ्ट में भी है 2v2 एक मेरे सामने Enemies ahead! पेड़ पे मार दे पेड़ पे नेट मार दे पेड़ पे एक लेफ्ट में एक पेड़ पे तू लेफ्ट वाले को देख राइट वाले को देख रहा हूं मैं कवर रख बाहर मत आ नॉक 1v1 आराम से 1v2 सबर रख सामने ही है रवि तेरे। Watch out! रुक जा सबर रख पेड़ पे अंदर रुक जा ओपी रे ओपी एक नंबर।